नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी नई चटपटी वीडियो में। तो दोस्तों आज हम आ चुके हैं एक बहुत ही ज़ोरदार लोकेशन पे। दोस्तों इसे देख के आपका भी दिल खुश हो जाएगा। तो दोस्तों हम वैसे चिकन हमको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चिकन में सबसे बढ़िया चीज़ क्या होती है? चिकन लेग पीस। तो दोस्तों हम बहुत सी बार लाते हैं तो 1 केजी में क्या 2 चिकन लेग पीस देते हैं। तो हमने सोचा क्यों ना एक बार ऐसा किया जाए कि पूरे लेग पीस बनाए जाएँ और फिर उनको देखा जाए कि उनमें कितना मज़ा आता है। तो दोस्तों हम आज वही रेसिपी ट्राई करने वाले हैं और हम आ चुके हैं अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं। अब बनाना स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों अपना चूल्हा सेक चुका है। अब अपनी ये जो हांडी है ये चढ़ाएंगे डेगची। तो दोस्तों अपनी डेगची जो फुल गर्म हो चुकी है। अब अपन इसमें तेल डालेंगे कच्ची घानी सरसों का। दोस्तों अपना तेल अब गर्म हो चुका है। ये अपन साबुत गरम मसाला डालेंगे इसमें। तो दोस्तों अब अपना ये लेग पीस जो है इनको पहले फ्राई करेंगे अपन। तो दोस्तों अपने लेग पीस का अब कलर चेंज हो चुका है। अब अपन इसमें अपने प्याज डालेंगे, ये भी साथ में गल जाए। तेज आग पर लेगी ना, दोस्तों भाई अपने आखी लाल मिर्च भी डालेंगे इसमें। दोस्तों अब अपने ये आखी लाल मिर्च को कूटेंगे। दोस्तों आज पिसी हुई लाल मिर्च का कोई काम नहीं है, अपन सारा काम आज आखी मिर्च से करेंगे। इसको कूट के इसी को डालेंगे। तो दोस्तों अब अपना चिकन जो है 50% पक चुका है। अब अपन इसमें ये जो अपने हरी मिर्च अदरक और लहसुन का जो पेस्ट बनाया था, जिसको कूटा था, वो डालेंगे।
अब अपने ये टमाटर जो अपने काटे थे ये डालेंगे ताकि नीचे से मसाला पकड़ नहीं करे। स्टार्ट। तो अपना अब इसमें लाल मिर्ची, हल्दी और धनिया पाउडर का जो है हमने ये पेस्ट बना लिया है। अब अपन इसमें ये अपना मसाला डालेंगे। दोस्तों आज ये अपना जो चिकन है ये एकदम लाल चटकदार नहीं बनेगा, क्योंकि अपन लाल मिर्च जो है आखी वाली यूज की है, लेकिन जो टेस्ट है ना वो उससे भी कहीं बेहतर आएगा। तो दोस्तों अपना जो चिकन है अब उधर रेडी हो रहा है। तब तक अभी क्या थोड़ी गर्मी ज़्यादा है, तो हमने सोचा चिल्ड थोड़ी एक बियर हम हमेशा नहीं लेते, कभी कभार ले लेते हैं। तो अभी थोड़ा सा एक पेग ले रहे हैं बस छोटा सा, ताकि खाने में मज़ा आ जाए और थोड़ा गर्मी भी कम हो जाए। जब तक आप भी इंजॉय करो चिल्ड बियर। दोस्तों अपना चिकन जो है लगभग पक चुका है। इसमें थोड़ा नमक डालेंगे अपन। तो दोस्तों अब अपना जो चिकन है आप देख सकते हो, अपना लेग पीस बिल्कुल अच्छी तरीके से पक चुका है। बस अब ये खाने के लिए रेडी है, इसको ले चलते अपन। ज्ञान की सुविधा को नहीं। तो दोस्तों अपना मामला रेडी है। अब खाते हैं। देखो दोस्तों ये लेग पीस देख के किस के मुंह में पानी नहीं आएगा, आप बताओ। ऐसे लेग पीस दिख जाओ और खाने का मन ना करे। दोस्तों वैसे तो लेग पीस खाने का ही मज़ा कुछ अलग ही है। आप इसको ना किस पानी में उबाल के भी खाओगे ना तो भी आपको मज़ा आ जाएगा। लेकिन हमने इस लोकेशन पर आके इसको बनाया और इसके बाद खा रहे ना। दोस्तों आज हमने जो है आखी मिर्च डाली थी कूट के, उसका एक देसी जो स्वाद आता है ना, जैसे गाँव की सब्जी में जो स्वाद आता है वो वाला स्वाद हमको आ रहा है। मन कर रहा है बस इसको खा ही जाऊँ, बोलूँ ही नहीं। और जैसे कि लेग पीस सबका फेवरेट होता है, तो हमारे पास इतने सारे लेग पीस है, तो आज खाने का कुछ अलग ही मज़ा आ रहा है। आज इसीलिए हमने लेग पीस बनवाए, क्योंकि हम हमेशा बनाते हैं तो हमारे बीच में लड़ाई होती है कि लेग पीस कौन खाएगा, ये खाएगा या मैं खाऊंगा। तो आज हमने सोचा सभी लेग पीस ही बना लेते हैं ताकि ये लड़ाई ना हो। आज तो जो भी पीस उठाओ लेग पीस, जो भी सारे पीस उठाओ लेग पीस। लेग पीस के अलावा कोई पीस ही नहीं है।